एक जोश की खुशी में मल्हार डोसा बाल्टी भर के आ गया है। दाल नहीं बोलते उसको। भाई सूरत में रहता हूँ लेकिन पहली बार ये देखने को मिल रहा है। ओ भाई गजब। तो गाइस चेक करो, लग गया है इसके अंदर एकरा पॉपिक का साउंड। चलिए अभी फाइनली यहाँ से निकलते हैं भाई। फाइनली लगवा तो लिया है भाई, अभी वो धीरे धीरे धक धक हो रहा है भाई, उसको भी दुख हो रहा है। दुख दुख। हाँ भाई चल भाई चल चल। देखो गाइस अपना साइलेंसर का आवाज, एक जोश अपना कैसा है भाई। एक जोश वाला बंदा किधर है ना वो नहीं पता मेरे को अभी। कहाँ पे भाई, कहाँ ले आया भाई की एक जोश की खुशी में मल्हार डोसा। एक रहने दे उधर। चेक करो हम लोग कहाँ पे आ गए हैं। एक जोश की खुशी में पार्टी हो रही है भाई। तो गाइस अभी हमने ऑर्डर किया है मसाला डोसा बना है ना। अभी यहाँ तो बंद करो यार भाई, ये हमने आज शुरू की है। देख लीजिए बाल्टी भर के आ गया है। दाल कुछ भी नहीं बोलते उसको। सांभर चटनी। चटनी। तो गाइस चेक करो मसाला डोसा आ गया है। तो चलिए अभी इसको खत्म करते हैं और आपको मोटे व्लॉग पे मिलते हैं। A few moments later. अरे भाई साहब क्या भाई, कितने गियर में, थर्ड गियर में मैं घुसा रहा था क्या। ओ भाई साहब उसके साथ साथ गजब भाई गजब। चेक करो गाइस क्या ही बिल्डिंग है भाई। भाई सूरत में रहता हूँ लेकिन पहली बार ये देखने को मिल रहा है भाई गाइस। ओ भाई नाइट राइड का फायदा उठाते हुए भाई। गजब है भाई। अभी कौन से रोड पे है ना भाई मेरे को वो नहीं पता, अभी तो बस चल रहे हैं भाई। और क्या खींच रहा हूँ मैं भाई। ओ भाई रुक भाई मेरे। अबे गियर में नहीं लगा। भाई साहब MT-50 को मैं पूरा रश करूंगा भाई। कितना स्पीड जा रही है, गजब गजब गजब। ये नहीं होना चाहिए। अरे भाई कुछ है तो नहीं ना उस। क्या ही रोड मिला है भाई, खुल्लम खुल्ला खुल्लम खुल्ला बाइक भगाएंगे हम दोनों। 150 है ना। हाँ 155। पिकअप पावर उतना नहीं है। दोनों साथ में उनमें दबा या तो ये पीछे क्यों रहते, लेकिन ये थोड़ी पीछे रह रही। तो मेरा तीसरे में था, आपका दूसरे गियर में था तब। ओह एक तो मैंने साइड में से ली भाई, वरना क्या ही हो जाता। भाई एक तो इसके पेट्रोल भी खत्म है और मैं खींचे जा रहा हूँ। टंकी हमारी हो चुकी है खाली। भाई 99 का डालो। नहीं आया, अंदर नहीं जा रहा है। हाँ अभी चले गया। गाइस प्रॉब्लम सोल्व। बस भाई जाना है तुझे? चलो कोई नहीं, चलो मिलते हैं कभी कभार। हाँ तो अभी मैं घर पे जा रहा हूँ, तो अभी 11:15 तो यही बज गया है भाई।
अच्छा रोशनी था भाई इस ब्रिज के ऊपर।